दोस्तों रात के अंधेरे में जंगल झाड़ में बैठे इस गाय को देखिए। इस गाय के दर्द का अंदाजा आपको तब लगेगा जब आप इसके पैर को ध्यान से देखोगे। इसका पता चलते ही जैसे रेस्क्यू टीम आती है तो वो इसे लेकर हॉस्पिटल जाते हैं। दर्द में पड़ी हुई गाय किसी तरह हॉस्पिटल पहुंचती है। अब इंसानों की गई गलती को ध्यान से देखिए। इसके पैर रस्सियों से इतने तगड़े जकड़े हुए थे कि मानो वो आधे कट ही चुके थे। जब रस्सी को हटाया जाता है तो इसके सड़े हुए मांस उस रस्सी के साथ ही बाहर आ जाते हैं। कीड़ों को हटाने के लिए ये लोग पाउडर डालते हैं और उसे पट्टी कर देते हैं। दूसरी सुबह ये लोग गाय को फिर से निकालते हैं और उसकी पट्टी हटाकर इसके घाव को पहले साफ करते हैं। ये लोग इसके खाने का भी ख्याल रखते हैं और समय समय पर इसके घाव को साफ करते रहते हैं। और इन लोगों द्वारा लगातार की गई मेहनत के कारण आखिरकार यह गाय ठीक होने लगती है। दोस्तों इन लोगों के इस प्यार के लिए और मेहनत के लिए 1 लाइक तो बनता है।